बारिश एक कुदरत का नज़ारा है और इससे पूरी ज़िंदगियां और जीवन की शुरुआत एक खुशहाली से हो जाती है। देखिए कितनी भारी बारिश आज इस मौसम में 28 जून को सूरत में पड़ रही है और हम हैं पद्माकृति अपार्टमेंट सिटी लाइट सूरत में। यहाँ पे पूरी टेरिसों का एक एक बूंद पानी ड्रेनेज के सहारे लेते हुए खारे जो बोरिंग पड़े हैं उनमें ये डाला जाता है। अपन देखें कि कितनी तेज़ी के साथ सारी लाइनें एक जगह जमा होके ये पानी कुंडियों में जाता है। इस तरह की 2 से 4 कुंडियों में से होता हुआ ये प्रक्रिया में गुजरता हुआ ताकि इसमें सारा कचरा जो भी हो जमा हो जाए और शुद्ध पानी जो आखिरी कुंडी है उसमें से होता हुआ इस बोरिंग में जाए। और इससे इस सीज़न में लाखों लीटर पानी ज़मीन में जाता है और एक वाटर टेबल का निर्माण करता है। अपन देखें कितनी रफ्तार के साथ पानी इस बोरिंग में से उतरता हुआ ज़मीन में जा रहा है। ये बोरिंग है, इसमें पूरा का पूरा पानी नीचे जा रहा है। धरती माँ की यही अपन सेवा कर सकते हैं। हर बिल्डिंग, हर बंगले, हर गांव, हर फैक्ट्री, हर इंडस्ट्री में अगर ये वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम यानी कि पानी की अगर बचत होने लगे तो हमें अरबों लीटर पानी इस ज़मीन में डाल के इस धरती माता की हम सेवा कर सकते हैं। इसी से ही देश निर्माण होते हैं। आज पानी की बहुत ज़्यादा किल्लत है, इस किल्लत को हम दूर कर सकते हैं। सरकार पूरा सहयोग देती ही है, परंतु हर भारतीय नागरिक का कर्तव्य है कि वो खुद देश निर्माण में लगे और इस देश को पूरे विश्व पटल पे एक मजबूत बनाएं। जय हिंद।